वेलकम टू टेक दोस्तों, आपका अपना होस्ट अरबाज। फिर से सैमसंग, बेहतरीन सैमसंग मगर इस बार महंगा सैमसंग। जी दोस्तों, आज बात करेंगे सैमसंग A33 5G स्मार्टफोन के बारे में। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हमारे पास इसका प्राइस टैग आता है जो कि हमारे पास 62,000 रुपीज है, जबकि डॉलर की बात करें तो $280 बनता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके डिटेल स्पेसिफिकेशन में हमारे पास इसका एंड्रॉइड वर्जन आता है जो कि एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम 12 लगा गया है। साथ इसके कलर वेरिएंट आते हैं जो कि हमारे पास दोस्तों 4 कलर वेरिएंट में इस बार अवेलेबल, ब्लैक, व्हाइट, ब्लू एंड पीच, 4 कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बिल्ट इन मेमोरी की, इसकी रैम और रोम की। जी दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास 6 GB रैम दी गई है, जबकि स्टोरेज की बात करें तो 128 GB स्टोरेज वेरिएंट के साथ 1 वेरिएंट में अवेलेबल है ये। अब इसके मेन कैमरास की बात आती है जो कि बैक में दिए गए। यहाँ पे दोस्तों से क्वाड कैमरा बैक में यानी कि 4 दिए गए हैं, जिसमें सबसे पहले दोस्तों हमारे पास 48 मेगापिक्सल का है। दूसरे की बात करें दोस्तों वो 8 मेगापिक्सल का है, तीसरा 5 मेगापिक्सल का और लास्ट वन इज 2 मेगापिक्सल, साथ LED फ्लैश लाइट। इसमें वाइड, अल्ट्रा वाइड, मैक्रो और टेलीस्कोप आपको 4 कैमरास मिल रहे हैं। जबकि दोस्तों फ्रंट की बात करें तो उसमें 13 मेगापिक्सल मिल रहा है, मगर दोस्तों 1080p HD रिकॉर्डिंग के साथ 30 FPS में, 60 FPS में। जबकि 4K की बात करें, 4K वीडियो रिकॉर्डिंग भी इसमें अवेलेबल है, मगर वो 30 FPS के साथ। 1080 आपको दोस्तों हमारे 60 FPS के साथ मिलेगा, जबकि 4K आपको मिलेगा 30 FPS के साथ। इसी तरह आप बैक के कैमरा की बात करें तो उस पर भी आपको 4K दोस्तों 30 FPS के साथ ही मिलेगा। अब यहाँ पे इसकी बैटरी टाइमिंग की बात आती है तो दोस्तों हमारे पास 5000 mAh की लिथियम आयन की नॉन रिमूवेबल फास्ट चार्जर के साथ बैटरी है। 18 वाट है, यानी तकरीबन आपका 60% फोन 1 घंटे से ज्यादा टाइम में चार्ज होगा, मगर फास्ट चार्जिंग है। सैमसंग की हमेशा से बैटरी टाइमिंग काफी अच्छी है। इसके डिस्प्ले स्क्रीन की दोस्तों यहाँ पे बात की जाए तो हमारे पास 6.4 इंचेस की डिस्प्ले स्क्रीन दी है, मगर एमोलेड के साथ 16 मिलियन मल्टी टच कलर आपको, और साइड एजेस पे आपको गोरिल्ला ग्लास में मिल रहा है। अगर यहाँ पे रिकमेंड किया जाएगा ये फोन बाय करें इतनी हाई प्राइस के अंदर के नहीं, तो दोस्तों हाईली रिकमेंडेड है कि सैमसंग आप ये वाला बाय कर सकते हैं A33 62,000 रुपीज में। क्यों दोस्तों की इस पे क्वालिटी आपको बिल्कुल बेहतरीन मिलेगी। एज दूसरे फोन से कंपैरिजन किया जाए तो बहुत बेहतरीन क्वालिटी है। ये फोन उसको टफ टाइम देते हैं, मगर सैमसंग को कंपटीशन कभी भी दे नहीं सकते इस प्राइस टैग के अंदर। तो दोस्तों लाइक को मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।